यात्रियों कृपया गाड़ी संख्या 12997 मुंबई बांद्रा से चलकर बाड़मेर को जाने वाली बाड़मेर हमसफर एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म संख्या 5 पर आएगी। यात्रियों कृपया गाड़ी संख्या 12997 मुंबई बांद्रा से चलकर बाड़मेर को जाने वाली बाड़मेर हमसफर प्लेटफॉर्म संख्या 5 पर आएगी। यात्रियों कृपया गाड़ी संख्या 12997 मुंबई बांद्रा से चलकर बाड़मेर को जाने वाली बाड़मेर हमसफर थोड़ी देर में प्लेटफॉर्म संख्या 5 पर आने वाली है। यात्रियों कृपया गाड़ी संख्या 12997 मुंबई बांद्रा से चलकर बाड़मेर को जाने वाली बाड़मेर हमसफर प्लेटफॉर्म संख्या 5 पर आने वाली है।